फिर आप सब कैसे, उम्मीद है ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में छोटी सी जानकारी देने वाले हैं। इसी देख सकते हैं, ये एक्टिवा HET है। इसका जो दोस्तों गटर में इधर से साउंड आता है, तो हमने फाइनली इसको देखा दोस्तों। ये बूस्ट जो है दोस्तों, ये पूरा प्ले हो गया, ठीक है दोस्तों। इसी का साउंड आता है। बूस्ट खराब होने की वजह से दोस्तों ये वाइब्रेशन कर सकती है गाड़ी, और गटर में तो साउंड आता ही है, ठीक है दोस्तों। तो इसके लिए ये बूस्ट चेंज करना पड़ेगा दोस्तों। इसी देख सकते हैं, हमने ये नया बूस्ट लेके आए हैं। इस तरह का बूस्ट होता है, और इसको खोल के देखते हैं अभी ये कैसा है, ठीक है दोस्तों। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही बाइक से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले पाने के लिए छोटी छोटी जानकारी देते रहते हैं इस चैनल में। तो देर ना करते हैं, फटाफट से खोलते हैं। ठीक है, इसमें 12 नंबर के बोल्ट होते हैं। की बॉक्स की मदद से खोलते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये वाला बोझ है दोस्तों, ये पूरा टूट चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसको अभी दोस्तों ये बाहर करना है। अब बैक साइड से हमें कॉलर टाइप का बनाना है, उसके बाद चोट मार के निकालना है। पहले ये अंदर का बुश निकाल देते हैं। ये ऐसे टूट चुका है, ये टूट गया दोस्तों। इस तरह साइड से मारना है दोस्तों। ये हल्की हल्की चोट से मारना है दोस्तों, ज़्यादा चोट मारेगा तो ये टूट सकता है चेम्बर। जैसे हमने कॉलर बना रहे दोस्तों, आपको ऐसे ही पहले साइड से मार के, जैसे कि ये देख सकते हैं, ये हल्का सा कॉलर हो चुका है। अब सीधा मारेंगे इसमें और बाहर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। ऐसे देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं जैसे कि ये बाहर आ चुका है। अब ये नया वाला देख सकते हैं दोस्तों किस तरह है। इसको फिट करने के लिए हल्की सी इसमें ग्रीस लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। ये बुश चेंज करना बहुत आसान है दोस्तों। बहुत मैकेनिक भाई क्या करता है कि पूरा इंजन खोल के लेद में लेके जाता है, ठीक है दोस्तों। अब लेद में ले जाके कोई फ़ायदा नहीं है, टाइम वेस्ट होता है दोस्तों। अब जो है वीडियो देख के इस तरह चेंज कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये हल्की हल्की चोट मार के फिर से इसको बैठना है, ठीक है दोस्तों। जैसे ये बैठना है, ये वाला सॉकेट की मदद से बैठाते हैं दोस्तों। ये टेढ़ा नहीं बैठाना है, टेढ़ा बैठा हुआ दोस्तों नहीं बैठेगा, तो सीधा बैठाना है। दोस्तों इसे देख सकते हैं, पूरा प्रॉपर तरीके से बैठ चुका है दोस्तों। उसके बाद ये जैसे कि ये 12 नंबर का बोल्ट खोले थे दोस्तों, इसको लगा देना है थोड़ा सा दबाते हुए सही से, और थ्रेड मिलाते हुए बोल्ट को टाइट करना है अच्छी तरीके से। दोस्तों ये बोल्ट लग चुका है। अब टाइट करके देखते हैं इसमें पहले है नहीं है दोस्तों। जैसे कि बोल्ट टाइट हो चुका है, आप देख सकते हो दोस्तों। ये व्हील को दबाते हैं दोस्तों, बिल्कुल प्ले नहीं है, ठीक है दोस्तों, साउंड भी नहीं है। हमें उम्मीद है कि आपको फुल जानकारी मिल चुकी है। ऐसे करके आप जो है बूस्ट चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है, ठीक है दोस्तों। अभी के लिए इतना, फिर मिलेगा एक नई जानकारी के साथ।